नमस्कार फ्रेंड्स, वाइल्ड लाइफ मस्तीर फिर गोटे ब्लॉग के आपण मान को स्वागत। आज ब्लॉग रे आमे जन्मा आज ई ब्लॉग रे आमे देखमा आमर पूरा पाखे बुर्ला। हाँ फ्रेंड्स, संबलपुर रो बुर्ला एरिया रे भी नेहरू मीनार एरिया रे भी गोटे बहुत बढ़िया वाटर स्पोर्ट्स बोटिंग अच्छे, बहुत बढ़िया झरना अच्छे, पिकनिक लगी बुलवाल लगी एक बहुत बढ़िया सुंदर वेरी ब्यूटीफुल जगह अच्छे जिनटा कि हुए तो बहुत लोग नहीं जानते। तो आज वीडियो रे आमे टॉकिंग नहीं करी खाली देखमा आसुन आउ एंजॉय करमा। तो फास्ट लाइव के आमर चैनल के सब्सक्राइब कर दोन, बेल आइकन के दबे दोन जेंति कि बढ़िया बढ़िया वीडियो आम लोकालिटी रे आपण माने देखि पारबे। तो आसुन एंजॉय करमा देखमा आमर पाखर गोटे बहुत बढ़िया जगह। बस गाधवा पूरे चला। फ्रेंड्स, ई रास्ताटा जाइए आमर झरना के जेटा कि 0 पॉइंट रे अच्छे। 0 पॉइंट बेले आमर नेहरू मीनार रास्ता रोड पर अच्छे। रोड पर ही देखा भी है बहुत भीड़ भी है। आपण माने गले निश्चय संडे खास कर बहुत The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Hey.